ઓકે, તો ઇન લાસ્ટ લેક્ચર આપણે જોયેલું પ્રોજેક્શન ઓફ પોઈન્ટ એન્ડ પ્રોજેક્શન ઓફ લાઇન્સ. પોઈન્ટ મતલબ સિંગલ ડોટ જિસકા કોઈ ડાયમેન્શન નહીં હોતા, લાઇન મતલબ ઇસકા એક ડાયમેન્શન હોતા હૈ, વન ડાયમેન્શનલ જિસકા સિર્ફ લેન્થ હોતા હૈ, એન્ડ ઉસકે બાદ પ્રોજેક્શન ઓફ પ્લેન. પ્લેન મતલબ સરફેસ, કોઈ એક સપાટી કે જે 2D ઓબ્જેક્ટ છે, બે ડાયમેન્શનલ. ફોર એક્ઝામ્પલ, યોર નોટબુક્સ પેજ, તમારી નોટબુકનું પેજ તમે એને 2D ઓબ્જેક્ટ કહી શકો છો ઇફ ઇટ ઇઝ અ ફ્લેટ સરફેસ. એની એક ફ્લેટ સરફેસ છે, સપાટ સપાટી છે કે જેના બે ડાયમેન્શન છે, લેન્થ અને વિડ્થ, લંબાઈ અને પહોળાઈ. એ પેજનો તમે આકાર રેક્ટેંગલ લઈ શકો છો, સર્કલ લઈ શકો છો, પેન્ટાગોન, હેક્ઝાગોન, ટ્રાયંગલ, કોઈ પણ શેપનું એક પેજ હોય તો યુ કેન એઝ્યુમ ઇટ એટ, ઓર તમે એને એક પ્લેન સરફેસ તરીકે એઝ્યુમ કરી શકો છો, એઝ એની થિકનેસ જે છે એની લંબાઈ અને પહોળાઈના કમ્પેરિઝનમાં એકદમ નિગ્લિજિબલ, એકદમ ઓછી છે. તો આ કેસમાં આપણે એક સરફેસ લીધેલી છે, રેક્ટેંગલ સરફેસ, જેના બે ડાયમેન્શન હશે. ફર્સ્ટ વન એની લેન્થ, અહીંયાથી અહીંયા સુધી લેન્થ, એન્ડ સેકન્ડ વન ઇઝ વિડ્થ. હવે જો એને મારે પ્રોજેક્શન કરવું છે, ઇફ આઈ વોન્ટ ટુ પ્રોજેક્ટ ઇટ, ફર્સ્ટ કન્ડિશન ઇઝ રેક્ટેંગલ પ્લેન ઇઝ પેરેલલ ટુ વન સરફેસ, એક સરફેસ સાથે સમાંતર હશે. ફોર એક્ઝામ્પલ, તમારી નોટબુક તમારી બેન્ચ પર તમે મૂકો તો બેન્ચ ઇઝ યોર હોરિઝન્ટલ પ્લેન એન્ડ યોર નોટબુક ઇઝ પરફેક્ટલી પેરેલલ ટુ યોર HP. તો સેમ કેસ યહાં પે હમને દિખાયા, રેક્ટેંગલ જો HP કે ઉપર પડા હૈ, ઇટ ઇઝ પરફેક્ટલી પેરેલલ ટુ HP, એન્ડ ધ એન્ડ ઓફ નોટબુક, નોટબુક કા યે જો એન્ડ હૈ, ધીસ પર્ટિક્યુલર લાઇન, આ જે લાઇન છે આની સાથે પરફેક્ટલી પેરેલલ છે. તો એ કેસમાં ઇટ ઇઝ, એનું ડિસ્ક્રિપ્શન કુછ હમ ઇસ તરહ સે દે સકતે હૈ કે ઇટ્સ લોંગર સાઇડ, આની જે લોંગ સાઇડ છે એ લોંગર સાઇડ પેરેલલ ટુ યોર HP, અથવા તો ઇટ્સ શોર્ટર સાઇડ, એની જે શોર્ટ લેન્થ છે ઇટ ઇઝ પરપેન્ડિક્યુલર ટુ VP. બોથ કેસ સેમ ઇન્ડિકેશન કરે છે, બંને કેસ એનું સેમ ડિસ્ક્રિપ્શન આપે છે. ફરીથી, અ રેક્ટેંગલ પ્લેટ ઇઝ પેરેલલ ટુ HP, ઇટ ઇઝ પેરેલલ ટુ HP, એન્ડ ઇટ્સ લોંગર સાઇડ, એની લોંગ સાઇડ એ VP ને પેરેલલ છે, અથવા તો શોર્ટ સાઇડ, એની શોર્ટ સાઇડ એ VP થી 90 ડિગ્રી પર છે. તો આ કેસમાં ઇફ યુ લુક ફ્રોમ ટોપ, તમે જો અહીંયા ઉપરથી અને ઓબ્ઝર્વ કરશો તો ટોપ વ્યૂમાં યુ કેન સી દેટ રેક્ટેંગલ બિલો XY, એ જો XY લાઈન હૈ ઉસકે નીચે પે આપકો એક પરફેક્ટલી રેક્ટેંગલ દિખેગા. એન્ડ ઇફ યુ લુક ફ્રોમ ધી ફ્રન્ટ સાઈડ સે અગર આપ દેખેંગે તો યુ વિલ સી અ સિમ્પલ પ્લેન લાઈન, એક સિમ્પલ લાઈન દેખાશે ઓન XY, બિકોઝ વો નોટબુક યા જો ભી આપકા રેક્ટેંગલ સરફેસ હૈ વો HP કે ઉપર હૈ, ઇન HP કે કેસ મેં વો આપકો પરફેક્ટલી XY લાઈન પે દિખેગા. ફિર સે, ધીસ ઇઝ અ રેક્ટેંગલ પ્લેટ, લંબચોરસ એક પ્લેટ લીધેલી છે, ઇટ ઇઝ રેસ્ટિંગ ઓન HP ઉપર પડેલી છે, એન્ડ ઇટ્સ લોંગર સાઇડ, એની જે લોંગ સાઇડ છે એ VP પ્લેન, વર્ટિકલ પ્લેનથી તમારી પેરેલલ છે. તો આ કેસમાં ઇફ યુ લુક ફ્રોમ ધી ટોપ મેં આપકો રેક્ટેંગલ દિખેગા, એન્ડ ઇફ યુ લુક ફ્રોમ ફ્રન્ટ સાઇડ પે આપકો એક લાઇન દિખેગી, સ્ટ્રેટ લાઇન. સેકન્ડ કેસ, ઇફ આઈ વોન્ટ સમ એંગલ વિથ HP, અગર નોટબુક કો મેં કુછ એંગલ પે ઇન્કલાઇન કરતા હું, બટ યે એંગલ મેં સિર્ફ કિસકે સાથ દિયા હૈ, વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ HP, આ લાઇન સાથે, હોરિઝન્ટલ લાઇન સાથે મેં એનો એંગલ ઇન્ક્રીઝ કરેલો છે. તો 3D ફિગર કુછ ઇસ તરહ સે હોગા ઉસકા, ઇટ ઇઝ મેકિંગ
सम एंगल विथ एचपी, तो ये एचपी के साथ का एंगल थीटा, इफ यू लुक फ्रॉम फ्रंट, तो फ्रंट साइड से जो भी उसकी लाइन एग्जैक्टली एक्स वाई पे था वो अब कुछ एंगल पे हो गया है, वो एंगल आप धीरे धीरे इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो, वो एंगल आपको एग्जाम में जो भी दिया है, बट एचपी के साथ का एंगल है वो ऑलवेज हमें दिखेगा फ्रंट साइड से। फिर से ये जो एंगल है एचपी के साथ वो ऑलवेज कब दिखेगा, जब हम फ्रंट से देखेंगे, टॉप में से वो एंगल ऊपर से देखने पे वो दिखेगा नहीं, वो एंगल कौन से साइड से दिखेगा, फ्रंट साइड से, और फ्रंट साइड का एंगल कहाँ पे दिखता है, ऑलवेज वर्टिकल प्लेन पे, तो फ्रंट साइड से लाइन का एंगल आपको थीटा दिखेगा। सेम चीज़ को अगर मैं टॉप से ऑब्जर्व करूँ, टॉप व्यू में, तो आप देखेंगे कि रेक्टेंगल का एंगल जैसे जैसे मैं इंक्रीज करता हूँ उसका शेप कंटिन्यूसली टॉप में से चेंज होता है। फॉर एग्जांपल इट इज़ ज़ीरो डिग्री, तो ज़ीरो डिग्री में टॉप व्यू कुछ इस तरह से था, बट अगर मैं एंगल उसका चेंज करके फॉर एग्जाम्पल 45 डिग्री समथिंग रख रहा हूँ तो उसका अब टॉप व्यू हो जाएगा शॉर्ट। एंगल और इंक्रीज करता हूँ ऑलमोस्ट 70-80 डिग्री, तो अगर उसका टॉप में देखेंगे तो लेंथ और कम हो जाएगा, एंड अगर उसको मैं ऑलमोस्ट 90 डिग्री पे ले जाता हूँ तो टॉप में आपको सिंपल एक लाइन दिखेगी, क्योंकि वो आपकी एकदम 90 डिग्री एचपी से 90 डिग्री है, तो उसमें आपको अब रेक्टेंगल दिखेगा नहीं। फिर से अगर उसको फ्लैट करूँगा, ज़ीरो डिग्री ले जाऊँगा तो रेक्टेंगल, और 90 डिग्री ले जाऊँगा तो लाइन। तो इस तरह से एंगल चेंज करने से आपके फ्रंट व्यू और टॉप व्यू में ये चेंजेस आ सकते हैं, बट ये एंगल किसके साथ था, सिर्फ एचपी के साथ, हॉरिजॉन्टल प्लेन के साथ। ये जो उसकी लॉन्गर साइड है वो अभी भी वीपी के साथ पैरेलल ही है, वो अभी भी वीपी के साथ पैरेलल ही है। तो ये था रेक्टेंगल प्लेट मेकिंग एंगल विथ एचपी ओनली, वो सिर्फ एचपी के साथ एंगल बना रहा था। नाउ इफ आई वांट टू रोटेट विथ रिस्पेक्ट टू वीपी आल्सो, मैं उसको वीपी के साथ भी रोटेट करना चाहूँ, तो रोटेशन कुछ इस तरह से होगा, ये जो लाइन शॉर्ट लाइन उसके 90 डिग्री पे थी वो 90 डिग्री से अब रोटेट हो चुकी है, सो दिस वे इट इज विथ एंगल एट एचपी आल्सो एंड विथ एंगल वीपी आल्सो, वो वीपी के साथ भी एक एंगल बना रहा है 20 डिग्री एंड यहाँ से भी एंगल बना रहा है 45 डिग्री। तो ये केस में जब एंगल और इंक्रीज करें थोड़ा ताकि आपको एग्जैक्टली आइडिया आ सके 20 की जगह पे 45, तो ये एंगल धीरे धीरे उसका इंक्रीज हुआ है, ये एंगल पहले 90 डिग्री पे था वो अब 45 डिग्री पे हो गया है। ये लाइन को अगर आप एक्सटेंड करें एक्स वाई तक तो ये एंगल 45 का और ये एंगल भी ऑलमोस्ट 45 का, तो ये केस में फ्रंट व्यू सामने से देखने पे आपको एक दिखेगा पैरेललोग्राम। बराबर, और टॉप में से सेम वे पैरेललोग्राम बट वो भी एक एंगल पे, तो उसका फाइनल पोजीशन 3D में कुछ इस तरह से है, इट इज मेकिंग एंगल विथ एचपी एंड इट इज मेकिंग एंगल विथ वीपी, तो फ्रंट व्यू विल बी लाइक दिस एंड टॉप व्यू विल बी लाइक दिस, एंड फाइनल पोजीशन उसका लास्ट प्रोजेक्शन दिखेगा आपको फ्रंट साइड पे कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे याद ये रखना है कि जब भी लाइन एंगल प्लेन एचपी के साथ एंगल बनाता है
तो वो आपको दिखता है वीपी के ऊपर यानी कि फ्रंट साइड पे, और दोनों के साथ एंगल बनाता है तो उसका ट्रू शेप आपको कहीं पे भी नहीं दिखेगा। ट्रू शेप जब दिखेगा जब वो किसी एक प्लेन से पैरेलल हो। फॉर एग्जांपल अगर ये एंगल मैं कैंसिल कर दूं, जो एंगल हमने 45 दिया था उसकी जगह पे जीरो, तो भी अभी हमें ट्रू शेप नहीं दिखेगा। ट्रू शेप फ्रंट व्यू में भी लाइन दिखेगा एंड टॉप व्यू में भी रेक्टेंगल बट नॉट फुल लाइन। अगर इसका एंगल मैं परफेक्टली जीरो कर दूंगा विथ एच पी ऑल्सो, तभी और तभी मुझे टॉप व्यू से उसका ट्रू शेप एग्जैक्ट शेप दिखेगा। जब भी उसका एंगल इंक्रीज होगा इस तरह से तो उसका ट्रू शेप फिर निकल जाएगा और इट विल बिकम अ शॉर्टर रेक्टेंगल। ए रेक्टेंगल नी लंबाई धीरे धीरे डिक्रीज थती जैसे एच पी साथ एंगल वधारीस ए रीते। बट फ्रंट व्यू में जोशो तो एच पी साथ एंगल इंक्रीज करवाथी एनी लेंथ में कोई फरक पड़तो नथी, उसकी फ्रंट साइड की लेंथ में कोई फर्क पड़ेगा नहीं। बट जब उसको विथ रिस्पेक्ट टू एच पी ऑल्सो, वो एंगल अगर मैंने 45 दिया फॉर एग्जांपल एंगल 45, तो ये केस में रिवर्स डायरेक्शन में स्वीप हुआ है, दोनों डायरेक्शन में ये एंगल 45 हुआ, तो कहीं पे भी आपको ट्रू लेंथ भी अब उसकी दिखेगी नहीं। फ्रंट साइड पे भी पैरेललोग्राम एंड टॉप साइड पे भी पैरेललोग्राम। तो ये था बेसिक प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन सरफेस। प्लेन यानी कि एक 2D ऑब्जेक्ट, फॉर एग्जांपल आपकी नोटबुक का एक पेज। रेक्टेंगल नॉर्मली फर्स्ट केस हमने रेक्टेंगल लिया है ताकि इजीली आप उसको समझ सके। अगर वो पेज आपकी बेंच के ऊपर है तो बेंच को हम एज्यूम कर सकते हैं आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन। अगर उसके एग्जैक्टली ऊपर पड़ा है तो रेक्टेंगल यहाँ पे होगा, तो ऊपर से जब देखेंगे तो हमें रेक्टेंगल दिखेगा और सामने से देखेंगे तो सिंपल हमें एक लाइन दिखेगी। उसको एक डायरेक्शन में एंगल दे, फॉर एग्जांपल सिर्फ एच पी के ऊपर एंगल दे, वी पी के साथ का एंगल 2 में एक लाइन ही रहेगी, वो लाइन धीरे धीरे आपका एंगल इंक्रीज डिक्रीज एच पी के साथ हो सकता है, बट वो एंगल आपको ऑब्जर्व होगा फ्रंट साइड से यानी कि वर्टिकल प्लेन। सेकंड अगर दूसरा भी एंगल इंक्रीज करे वी पी के साथ, ये लाइन जो अभी यहाँ से पैरेलल है वो लाइन का भी अगर एंगल इंक्रीज करे तो इस तरह से उसका एंगल अलग अलग डिग्री पे आप उसको रोटेट कर सकते हैं। बट ये रोटेशन होने से उसकी लाइन जो लेंथ सिर्फ लाइन दिख रही थी फ्रंट व्यू में, वो लाइन की जगह पे अब बन जाएगा आपका पैरेललोग्राम। तो अब ये रोटेशन के बाद एच पी के साथ का एंगल मैं इंक्रीज कर रहा हूँ, तो वी पी के साथ का ये जो एंगल है वो अभी फिक्स है। ये एंगल इंक्रीज करने से उसका शेप फ्रंट व्यू में डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जर्व हो सकता है, बट ट्रू शेप कहीं पे भी आएगा नहीं, क्योंकि इट इज मेकिंग एंगल विथ एच पी एंड वी पी बोथ बनने साथ एंगल बनावे तो ट्रू शेप क्यारे पण दिखा से नहीं।